चाह रहे हैं बिरयानी, तो हम चिकन को इसमें डालेंगे। चिकन की बिरयानी। अब हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च, लौंग, चकला, इलायची, टमाटर, कोथिमीर, पुदीना थोड़ा सा, और ये हमने 2 प्याज ली है। प्याज, बड़ी साइज की प्याज 2। अब हम इसमें डालेंगे 2 स्पून मिर्ची का पाउडर, थोड़ी सी हल्दी, 2 स्पून धनिया का पाउडर, गरम मसाला, अदरक लहसुन का पेस्ट, एक नींबू का रस। नमक 1 स्पून, थोड़ा सा नमक, 1.5 स्पून नमक डालें। मत फिर नमक हम डालेंगे। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। हम इसमें तेल डालेंगे। मसाला जो लगा के रखा है, अब हम इसमें डालेंगे। मिक्स कर देंगे। दस मिनट के लिए इसे पकने को छोड़ देंगे। ये देखिए हमारा चिकन बनकर रेडी हो चुका है। पानी भी सभी था पूरा सूख गया। अब हम चावल को रेडी करते हैं। हम इसमें डालेंगे 2 स्पून घी, थोड़ा सा तेल डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे लौंग, चकला, इलायची, 1 स्पून जीरा, तेज पत्ते, इसको अब इसमें डालेंगे हमने एक बड़ी प्याज ली है, एक बड़ी प्याज,
प्याज को इस तरह से लाल कर लेंगे। प्याज को ब्राउन कर लेंगे इसी तरह से। अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। एक गिलास से हम 3 गिलास पानी डालेंगे। इसमें हम 1.5 स्पून नमक डालेंगे, 2 स्पून नमक डालेंगे। नींबू का रस डालेंगे। कोथिमीर और पुदीना इसमें डाल देंगे थोड़ा सा। पानी अच्छा पकेगा तब हम इसमें चावल डालेंगे। पानी पक रहा है, अब हम इसमें चावल डालेंगे। इसके ऊपर हम डालेंगे कोथिमीर, थोड़ा सा पुदीना, चिकन को इसके ऊपर डालेंगे फूड कलर।